आपको खांसी के बारे में घरेलू उपाय बताऊंगी जो आपकी खांसी को काफ़ी हद तक कम कर देगा। चलिए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं कि उसमें क्या क्या सामग्री लगेगी जो कि खांसी का रामबाण इलाज है। इसके लिए आप लीजिए 20 काली मिर्च, 5-6 लौंग, थोड़ी दालचीनी, सेंधा नमक, हल्दी, अदरक का 1 इंच का टुकड़ा, थोड़ी सी तुलसी और शहद। अब हम क्या करेंगे कि अदरक को पीस लेंगे। ये हमने अदरक को पीस लिया है और मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये जो काली मिर्च है इसको मैंने तवे पे 1 से 2 मिनट भूना था। काली मिर्च को, लौंग को और दालचीनी को। अब अपन इनको पीस लेंगे। आप चाहें ज़्यादा बनाना चाहें तो आप इसको मिक्सी में भी पीस सकते हैं। मिक्सी में पीस के रख लीजिए और जब आपको खाना हो तब आप इसको शहद में मिला के कर लीजिए। इसमें अपन मिला लेंगे तुलसी, इसमें मिला लेंगे हम तुलसी और तुलसी को भी बारीक कर देंगे। अब हम ये जो हमने लौंग, काली मिर्च, दालचीनी और तुलसी का पाउडर बनाया है इसको एक कटोरी में निकालेंगे। अदरक के रस को निकालेंगे। थोड़ा सा सेंधा नमक, थोड़ी सी हल्दी और 1 चम्मच शहद में इसको मिला लेंगे।